अगेन वेलकम टू एचएन ऑटोमोटिव। आज हम लोग जो गाड़ी के ऊपर काम करने वाले हैं वो रहने वाला है Hyundai का i20। गाड़ी जब भी कस्टमर ने हमारे पास दिया था तभी उनका एक ही कहना था कि हम लोग को ये गाड़ी का कलर चेंज करना है, बट उसका जो बेस कलर है उसको हम लोग को नहीं चेंज करना है। दैट मीन्स हम लोग का जो कलर शेड हम लोग डिसाइड करेंगे वो रेड के ही कलर में कुछ वाइब्रेंट शेड रहेगा। तो ये गाड़ी के ऊपर हम लोगों ने BMW का मेलबर्न रेड मेटालिक फाइनल किया। कलर फाइनलाइज हो जाने के बाद हम लोगों ने इसके जो रिप्लेसमेंट के स्पेयर्स जैसे कि बम्पर्स थे, पीछे का बम्पर था, बम्पर के नीचे का लोअर बम्पर का पोर्शन था, उसको हम लोगों ने भी रिप्लेसमेंट के लिए नए का ऑर्डर प्लेस कर दिया। वो आया, हम लोगों ने उसको इंस्टॉल करके फिटिंग एंड फिटमेंट पूरा गाड़ी का चेक कर लिया। उसके बाद बॉडी फिलर का काम करके ऑल ओवर गाड़ी का जो फिनिशिंग है वो एक बार थरोली नज़र घुमा के ले लिया। हो जाने के बाद हम लोगों ने गाड़ी को जो है अंदर बाहर से पूरा प्योरली डिटेलिंग किया हुआ है। तो अगर आपको भी आपके प्यारे गाड़ी के ऊपर ऐसा कुछ काम करवाना रहेगा जिसमें आपके गाड़ी का पूरा लुक जो है एकदम हेड टर्नर लुक बन जाए, तो यस, आप हमारे पास ज़रूर आ सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखिए कुछ आफ्टर शॉट्स।